नमस्कार दोस्तों, स्वदेशी उपचार में आपका स्वागत। मित्रों, आज जानते हैं कि 10 मिनट के अंदर ही सर्दी, जुकाम और खांसी को कैसे गायब करें। दोस्तों, हालांकि यह कोई गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन यह देखा जाता है कि इस बीमारी में दवाइयों का असर भी कम होता है। इसके लिए सबसे अच्छा होता है घरेलू यानी देसी नुस्खे का इस्तेमाल। घर में बनाए जाने वाले इन देसी नुस्खों से आप आसानी से सर्दी, जुकाम व खांसी को काबू में करके अपना इलाज कर सकते हैं। मित्रों, इसमें है सबसे पहले लहसुन का प्रयोग हम आपको बताएंगे। लहसुन को ले लीजिए और उसे छील लीजिए, कम से कम 8-10 कलियां। उसके बाद उसे सरसों के तेल के साथ गर्म करें जब तक लाल न हो जाए। फिर उसे ठंडा होने दें। उसके बाद इन कलियों को खा जाएं और बचे हुए तेल को भी पी जाएं। तुरंत आराम होगा। यदि एक बार में ठीक ना हो तो इसे 3-4 बार लें। 5-6 घंटों के अंतराल में 100% सर्दी, जुकाम और खांसी ठीक हो जाएगा। दूसरा प्रयोग है अजवाइन। 2 चम्मच अजवाइन को तवे पर हल्का सा भून लें और उसे एक रुमाल या सूती कपड़े में बांधकर पोटली बना लें। इस पोटली को नाक से सूंघते सूंघते सो जाएं। ऐसा करने से आपको सर्दी, जुकाम, खांसी तीनों में जल्द ही आराम मिलेगा। तीसरा प्रयोग, यदि खांसी की समस्या है तो सुबह उठकर पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक डाल करके गुनगुना कर लें और इस पानी से गरारे करें। ऐसा आप दोपहर में फिर रात को सोने से पहले भी कर सकते हैं। खांसी आपकी 2 दिनों में ही चली जाएगी। शहद और काली मिर्च। ज्यादा खांसी आ रही हो तो सोने से पहले 1 चम्मच शहद में थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर डालकर अच्छे से मिलाएं और उसे चाटें। जल्द ही आराम होगा। अगला उपाय है तुलसी का पत्ता और अदरक। तुलसी और अदरक को सर्दी, जुकाम के लिए रामबाण माना जाता है। इसके सेवन से तुरंत राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी में तुलसी की 5-7 पत्तियां लें। उसमें अदरक के 1 टुकड़े को भी डाल दें। उसे कुछ देर तक उबलने दें और उसका काढ़ा बना लें। जब पानी बिल्कुल आधा रह जाए तो इसे आप धीरे धीरे पी लें। यह नुस्खा बच्चों के साथ बड़े लोगों को भी सर्दी, जुकाम में राहत दिलाने के लिए असरदार होता है। शहद और दालचीनी। मित्रों, यदि पुरानी खांसी नहीं जा रही है तो दालचीनी को अच्छे से पीसकर पाउडर बना लें। इसे अपने उल्टे हाथ की हथेली पर करीब आधा चम्मच की मात्रा में लें और थोड़ा शहद डालें। अब सीधे हाथ से इसे अच्छी तरह मिलाएं और फिर चाट जाएं। इस उपाय को दिन में 3 बार अपनाने से खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। तो मित्रों, यह हमारा वीडियो कैसा लगा इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।